गुड मॉर्निंग दोस्तों स्वागत है आपका एक नई वीडियो में अभी मैं बेलगाम में हूँ बेलगाम बेल सिटी में और ये मेरे पीछे डोरमेट्री है हॉस्टल तो यहाँ पे मैंने स्टे किया था ये आप देख सकते हैं पीछे ये इस जीनों से है डोरमेट्री ये है मंद मंदिर तो ये मुझे 270 की पड़ी और काफ़ी साफ़ सुथरी है इसको एक राजस्थानी अंकल हैं वो चलाते हैं और ये ये देखिए कल्याण ज्वेलर्स के सामने कल, कल्याण ज्वेलर्स के सामने और ये रोडवेज जो यहाँ का सी है मेन बस स्टॉप वहाँ से मात्र ये एक किलोमीटर की ही दूरी पे है तो आज मैं इस वीडियो में आपको दिखाऊँगा महान स्वतंत्रता संग्राम सेनानी महान क्रांतिकारी क्रांतिवीर सांगोली रायना जी का गांव सांगोली जो कि कित्तूर के पास पड़ता है और साथ में दिखाऊंगा कहाँ पे वो शहीद हुए थे नंदगढ़ और रानी चेन्नम्मा जी का महल कित्तूर तो मतलब तीन चार पार्ट होंगे वीडियो उसमें अलग अलग में सारा आपको देखने को मिलेगा अभी सुबह के सवा आठ बजे हैं और निकल चुका हूँ मैं बस शॉप के लिए तो ये आ गया हमारे सामने सेंट्रल बस स्टेशन बेलगावी ये देखिए ये बस अड्डा काफ़ी अच्छा बनाया है एकदम काफ़ी वीआईपी टाइप का बढ़िया साफ़ सुथरा है ये आप देख सकते हैं पर चार से बस जाएगी कित्तूर ये चार कित्तूर और कित्तूर क्योंकि सांगोली के लिए डायरेक्ट कोई बस यहाँ से नहीं है तो पहले कित्तूर हमें चलना पड़ेगा और कित्तूर से जो सांगोली है वो मात्र पंद्रह किलोमीटर रह जाता है और आप बेलहोंगल से भी जा सकते हैं बेलहोंगल से भी सोलह किलोमीटर रह जाता है सांगोली अभी हमारी बस निकल चुकी है बेलगाम बस स्टॉप से और अब वैसे बस खाली है आप देख सकते हैं बस में ज़्यादा भीड़ भाड़ नहीं है और यहाँ से आपको रास्ते के नज़ारे दिखाते हुए देख चलते हैं कि तूर और फिर फांग बस से उतर चुके हैं और अब ये रानी चेन्नम्मा सर्कल पे आ गए हैं और बस स्टॉप यहाँ से यहीं बस 500 मीटर की दूरी पे इधर साइड में बस स्टॉप है लेकिन कित्तूर फोर्ट इस साइड में पड़ता है और सांगोली भी यही सड़क जाती है तो बस स्टॉप जाने का को कोई फ़ायदा नहीं है तो इसलिए वजह से मैं यहीं उतर गया और वहीं और बस बस का किराया लगा सिक्सटी फाइव और ये देखिए हमारे सामने एकदम कित्तूर रानी चेन्नम्मा ये यहाँ की रानी थी जिनके सांगोली रायन्ना जी इन्हीं के मुख्य सेनापति थे ये देखिए सामने आ, लगा हुआ है एक स्टेच्यू इनका लगा हुआ है और ये और ये वाली सीधा रोड कित्तूर फोड़ को जाती है कित्तूर किले को जाती है जो कि इनका किला था रानी चैनम्मा जी का और कितूर फोर्ट के बगल से ही जो रास्ता जाती है वो सांगोली को जाती है क्योंकि मैं जनवरी में यहाँ पे आया था एक बार और मैं यह दूसरी बार आया हूँ जनवरी को मैं आया था पंद्रह जनवरी को और चूँकि रात हो गई थी काफ़ी यहाँ नंदगढ़ वगैरह कवर किया मैंने इसके बाद ये फोर्ट भी बनाया वीडियो फोर्ट का भी फोर्ट का वीडियो आप पुराना वाला देखेंगे जो मैंने पहले बनाया था और इसके बाद सांगुली लिया तो वहाँ पे रात हो गई थी तो इस वजह से रात में शूटिंग हो नहीं पाई थी और ये देखिए सांगुली रायन्ना जी की मूर्ति यहाँ भी लगी है ये मेन चौराहे पे ये देखिए सांगुली रायन्ना जी की मूर्ति ये है हमारे पीछे संगोली रैमना जी की फोटो क्योंकि धूप काफ़ी तेज हो रही है तो इस वजह से आपको सही से दिखेगा नहीं ये देखिए रानी नम्मा की तोड़ और रोड के एक गेट के एक साइड में सांगोली रैमना जी की प्रतिमा लगी हुई है और गेट के दूसरी साइड ये इनकी लगी हुई है ये देखिए तो ये जो दूसरी साइड में मूर्ति लगी हुई है ये अमतुर बालप्पा जी की है तो यहाँ पे आप देख सकते हैं रास्ते पे आ गए हैं और ये सीधे फोर्ट को जाती है जो वहाँ पे रानी चन्नम्मा जी की मूर्ति लगी थी वहाँ से किले किला मात्र 500 मीटर की दूरी पे है आधे किलोमीटर तो पैदल पैदल ही जा रहे हैं और ये देख सकते हैं यहाँ पुराने पुराने घर ये देखिए पुराने पुराने खपराइल वाले घर वैसे बेसिकली ये जो किित्तूर है ये एक तालुका है एक छोटा सा टाउन है कस्बा और पहले ये कित्तूर राज्य हुआ करता था किला अच्छा खासा है बड़ा भी है मैं आपको दिखाऊंगा और अभी थोड़ा बादल वग़ैरह बन गए हैं शायद बारिश का मौसम आने वाला होगा तो किला में आपको पुरानी वाली जो वीडियो मैंने अभी तक नहीं डाली है वो अटैच करूँगा क्योंकि किला घूमने का भी आज टाइम नहीं है तो इसके बाद आप फटाफट संगोली ले चलते हैं और यहाँ पे इस चौराहे से ये वाली जो रोड है इधर ये सांगोली को जाती है और ये सामने ये कित्तौर फोर्ट है कित्तूर किला और यहाँ पे एक होटल है तो देखते हैं कुछ खाते पीते हैं कुछ खाने पीने को मिलता है कि नहीं तो ये देखिए यहाँ पे पुराना सा एक होटल है और ये होटल है चलिए आइए देखते हैं इसमें क्या क्या मिलेगा हमें तो यहाँ पे इडली डोसा वगैरह बहुत अच्छा बड़ा फेमस एक नंबर तो भी यहाँ पे इडली डोसा इडली और तो तो इडली सांबर और चटनी इडली सांबर और चारियल का चटनी का चटनी ट्राई करते हैं यहाँ पे लोग बैलगाड़ी भी रखते हैं अभी भी ये देखिए बैलगाड़ी पे अनाज लाद के ले जा रहे हैं ये भी काफी अच्छी बात है इको फ्रेंडली गाड़ी रखी हुई है बैलगाड़ी यहाँ पे बैलगाड़ियों का चलन अभी अभी भी है और ये देखिए यहाँ पे, यहां पे। ये है सांगोली का बस स्टॉप मतलब सांगोली जाने वाली बस इधर से ही जाती है ये ये इस साइड में किला है और यहीं पे बगल में रोड जाएगी ये इधर सांगोली जाएगी हाँ एक घंटे खड़े रहने के बाद बस आई है और अब इसके बाद चल रहे हैं सांगोली की तो दोस्तों अब मैं संगोली पे उतर चुका हूँ और यहीं पे ये देखिए सामने मेरे पार्क है और अभी अपने बस देखी तो यहाँ पे क्या है कि बस हम लोग उधर से ही आए थे और उधर से यहाँ पे बस आई यहाँ पे सवारियाँ उतारी फिर घूम के फिर मेन रोड पे गई तो यहाँ पे ये नियम है कि यहाँ पे यदि रोड से दो तीन किलोमीटर अंदर भी गांव है यदि मेन रोड से चार पाँच किलोमीटर अंदर भी गांव है तो यहां पे क्या है बस वहां जाती है चाहे जितना छोटा गांव हो और हर गांव गांव में बस स्टॉप बने हुए हैं तो वहां पे जाके बस उतारेगी और यदि दूसरा रास्ता है तो उधर से आ जाएगी मेन रोड पे घूम के नहीं तो वहां पे रिटर्न होती है बाइक हो के घूम के फिर आएगी रोड पर तो ऐसे ही कम से कम मैं कितूर से यहाँ सांगोली तक की दूरी मात्र पंद्रह किलोमीटर है लेकिन बस ऐसे ही घूम के कम से कम रोड से आउटसाइड दस गाँवों में गई है तो घूम घूम के तो इस वजह से मुझे 30 से 35 किलोमीटर यानी कि लगभग एक घंटे से ऊपर ऊपर लग गया जबकि 15 मिनट के लिए बहुत ज़्यादा 20 से 25 मिनट लगना चाहिए तो यहाँ पे एक अच्छी सुविधा है और कर्नाटका सरकार की काफ़ी अच्छी सुविधा है और ये यह यहाँ पे छोटे छोटे गांवों तक भी बस की कनेक्टिविटी है तो ये रहा सांगोली रैन्ना जी का जन्म स्थान संगोली गाँव ये रहा सांगोली रैन्ना पार्क तो ये रही क्रांतिवीर सांगोली रायन्ना जी की मूर्ति ये जो है ये मंदिर बना हुआ है अब यहाँ से आपको दिखाते हैं चलिए मलप्रभा नदी